चैनल एंड न्यू ब्लॉग है जो हमने 2 दिन पहले आ जाना चाहिए था। आपको डेली वीडियो का बोला था मैंने डालने के लिए, पर वो वीडियो मैं नहीं डाल पाया। एक वीडियो तो मेरी लापरवाही के कारण हो गया डिलीट। कल जो वीडियो शूट करने के लिए गए थे तो मौसम की वजह से वो नहीं हो पाया शूट, क्योंकि मौसम है जो बारिश का, ठंड का और कोहरा चारों है जो तीनों है जो साथ ही थे, तो वीडियो कल तो नहीं हो पाया शूट। और आज हम करेंगे अपना नया ब्लॉग शूट। तो चलो चलते हैं अपने ब्लॉग की तरफ और वीडियो के एंड तक बने रहिए। वीडियो स्किप करके आगे आगे मत भागिए। चलो चलते हैं। मौसम तो है जो घर से निकले तब साफ था और अब है जो बहुत भयंकर है, जो ठंड लग रही है और हालत बहुत ख़राब है। पहाड़ों के बीच में जो खड़े हैं, बादल भी आ गए, वापस घर से निकले तब तेज धूप थी और अब है जो कुछ नेचर ट्रीट करेंगे थोड़ी देर और फिर है जो वापस है जो घर की तरफ हम चलेंगे। तो अभी है जो यहाँ पे जो 5 मिनट है बाइक पे आए हैं तो 5 मिनट रुकेंगे, फिर चलेंगे हम आगे की है जो नेचर ट्रीट पे।
गाइस हमें जो अभी है जो थ्रिलिंग एंड एडवेंचर जगह पे आए थे, वहाँ पे जो वन विभाग वाले थे वो थे नहीं, और उन्होंने जो इतनी परमिशन है जो नहीं दी, इसलिए हमने वहाँ पे जो क्लाइंबिंग वगैरह माउंट क्लाइंबिंग वगैरह नहीं की। लेकिन उनकी परमिशन लेके हम आगे जो जंगल है जो पथ पर है जो सफारी पथ पर है जो आ चुके हैं। अब हाँ यहाँ पे हमें पैदल यात्रा करनी है, तो पैदल यात्रा करके हम है जो आगे है जो पहाड़ों का है जो नज़ारा देख के आएंगे। नेचर व्लॉग बोला था आपको वीडियो को स्टार्टिंग में, तो हम नेचर व्लॉग ही करेंगे। अब थ्रिलिंग जोन में तो गए थे, एडवेंचर एंड थ्रिलिंग जोन में, वहाँ तो अभी हमें जो क्लाइंबिंग वगैरह वो जो ट्रैक बनाए हुए थे उन ट्रैकों पे और चढ़ने का तो मौका मिला नहीं। तो यहाँ पे जो कुछ है जो एंजॉय कर लेते हैं। तो चलो चलते हैं और देखते हैं अपने आगे वाले।